नमस्कार दोस्तों, गार्डन व्यू पॉइंट पे आपका स्वागत है। मैं हूं आपका गार्डनर दोस्त। ये जो प्लांट देख रही है कैलेडियम का बल्ब है। ये आप नर्सरी से भी परचेस कर सकते हैं और ऑनलाइन में भी ख़रीद के ला सकते हैं। ये प्लांट देखिए, इससे पत्ते होते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत ऑर्नामेंटल प्लांट है। इसको आप घर के कहीं भी सजा कर रख सकते हैं और ये बहुत ही हार्डी प्लांट है। आप एक बार लगाएंगे तो आपका ये प्लांट रह जाएगा। फ्रेंड, इस प्लांट का बहुत सारा नाम है, जैसे कि जेसस हार्ट है, एंजल विंग्स है। इसका बड़े बड़े पत्ते के लिए इस प्लांट का नाम है एलिफेंट ईयर। तो फ्रेंड, आप अगर इस प्लांट को घर पे लगाना चाहते हैं तो उसका जो बेस्ट टाइम है वो है मार्च का स्प्रिंग अभी चल रहा है। ये मार्च के महीने में आप ये प्लांट लगाएंगे तो गर्मी में ये प्लांट आपका घर का शोभा बढ़ाएगी। फ्रेंड, ये प्लांट के लिए बहुत बड़ा पॉट की ज़रूरत नहीं है। आप 6 से 8 इंच का पॉट लेंगे तो चलेगा। इसका ड्रेनेज होल अच्छा हो वो आप देख लीजिए। देखिए मेरा प्लांटर का ड्रेनेज होल कितना है, बहुत सारा है। आप इसका ड्रेनेज होल को कवर कर लीजिए। फ्रेंड्स, मैंने ड्रेनेज होल को कवर कर लिया है। ये प्लांट जो है इसको बहुत अच्छा ड्रेनेज होल वाला प्लांटर चाहिए। इस प्लांट में अगर पानी जमेगा तो इसका जो बल्ब है वो गल जाएगा। इसके बाद मैंने इसमें सूखे पत्ते दूंगी। ये ज़रूरी नहीं है, आपके पास है तो दे सकते हैं। मैं सभी प्लांटर में नीचे सूखे पत्ते देती हूँ। इससे क्या होता है, ड्रेनेज सिस्टम अच्छा रहता है और सूखे पत्ते का जो कंपोस्ट है वो प्लांट को मिलता है, खाद। फ्रेंड, इसमें मैंने सॉइल मिक्सिंग जो लिया है उसमें 60% गार्डन सॉइल है और 20% कोकोपीट है। कोकोपीट अगर आपके पास ना हो तो आप रिफाइंड रिवर सैंड ले सकते हैं और 20% इसमें कंपोस्ट है। मैंने डीकम्पोस्ट काऊ डंग डाला है। फ्रेंड, इसके सॉइल मिक्सिंग में मैंने 1 मूठ ये नीम का केक है वो मिला लूँगी। इससे क्या होगा, ये जो बल्ब है उसमें फंगस नहीं लगेगा, ये प्लांट अच्छा से चलेगा। फ्रेंड, ये इसका बहुत सारा वैरायटी, मेरे पास अभी 4 वैरायटी का प्लांट है। ये जो प्लांट है इसको आप फुल सनलाइट में ना रखें, सुबह का धूप आए ऐसे जगह रखें। फुल सनलाइट पे रखेंगे तो इसका जो पत्ते है उसका कलर अच्छा नहीं आएगा और पत्ता जो है वो जलने लगेगा। इसको आप सुबह के धूप आए ऐसे जगह में रख सकते हैं। ज़्यादा डीप पे आप ये मत लगाए। 1 इंच मिट्टी का 1 इंच डीप करके आप इसको ऐसे लगा दीजिए। ये प्लांट बहुत जल्दी फैलता है और बहुत जल्दी बड़ा होता है। लगाने के बाद अब इसको पानी दे दीजिए, पूरे पानी। फ्रेंड, ये जो प्लांट है ये आपको विंटर के आने से पहले तक बहुत सारे पत्ते, खूबसूरत पत्ते या फ्लावर देते रहेंगे। विंटर में ये प्लांट जो है वो उसका पत्ते जो है वो ख़राब होने लगता है, वो नहीं रहता है, ये डॉर्मेंट पीरियड में चली जाता है। विंटर के बाद जब स्प्रिंग आता है फिर से ये नया उसका जो स्टीम है वो निकलने लगता है। मैं बहुत सारी कलर लगाऊंगी और एक प्लांटर में मैं एक साथ बहुत सारी कलर लगाऊंगी। उसका अपडेट अब मैं आपको देते रहूँगी। तो फ्रेंड, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर नया वीडियो लेके आऊँगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।